अब अपन करने जा रहे हैं भस्त्रिका। ये 12 प्रकार का है भस्त्रिका और इसमें माइग्रेन, सर दर्द, सर्दी जुकाम, अवसाद या अपन ये कह सकते हैं शॉर्ट में कि ENT यहाँ से ऊपर से संबंधित कोई भी बीमारी हो और ये अपनी इम्यूनिटी पूरा स्ट्रॉन्ग करेगा ये। तो पहला स्टार्ट करते हैं अपन। तो मीना जी पहला स्टार्ट करो, चलिए सब लोग एक साथ। दूसरा सांस को छोड़ना है नीचे, ऊपर से खींचते हुए। दूसरा, इसको एक को कम से कम 50-50 बार करना है, लेकिन अपन 10-10 ही कर रहे हैं। इसके बाद तीसरा, अब अपन चौथा की तरफ आते हैं। नीचे से सांस को खींचना है। ये चौथा हो गया। और अपन पांचवा में ये 5 हो गए भस्त्रिका। अब अपन छठा कर रहे हैं। छठा 3 स्टेप में होगा। छठा, सातवां ऐसे क्यों नहीं सटना है। ये हो गया 7वां। अब हो गया 8वां। ये 8वां हो गया। अब 9वां। ये हो गया 9वां। अब अपन 10वां की तरफ चलते हैं। अरे 1 मिनट, क्या हुआ? 10वां। हाँ चलिए। अरे 10वां। अब 11वां। आगे जाएंगे सांस छूटेगा, पीछे आ जाएगा। 11वां। एक 12वां में जब सांस ये हाथ पीछे जाएगा तो सांस छूटेगा। सर इसमें किसी भी प्रकार का माइग्रेन हो, अगर ये आदमी 50-50 बार कर लेता है तो माइग्रेन हो, सर दर्द हो या सर्दी जुकाम हो या इससे ऊपर किसी भी प्रकार का हो, पहले दिन से ही आराम होने लगता है। तो इसको सब लोग करिए, इम्यूनिटी बिल्कुल स्ट्रॉन्ग कर देगा ये।